Assalamualaikum, welcome back to Fibs MTP, your multitasking partner. I hope you all are doing very well. आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आपका लैपटॉप जो है वो एक फ़ैन नॉइज़ जनरेट करता है, जैसे ही आप लैपटॉप को ऑन करते हैं तो बहुत सा शोर आपको सुनाई दिया जाता है। अगर आप वो फ़ैन नॉइज़ रिड्यूस करना चाहते हैं तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जस्ट एक छोटा सा स्टेप है, इसको फॉलो करें और अपने फ़ैन का जो नॉइज़ है उसको रिड्यूस करें और इरिटेट होने से बचें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर अपडेटेड वीडियो आप तक पहुंचे, और दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि अगर कोई इस प्रॉब्लम को फेस कर रहा है तो वो भी अपनी इस प्रॉब्लम को ओवरकम कर सके। सो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। जनाब, तो यहाँ पे आपने करना क्या है, यहाँ पे जस्ट आपने कंट्रोल पैनल टाइप करना है। अगर तो आपकी सजेशन में आ रहा है तो देन गो फॉर इट, अदरवाइज यहाँ टैप कीजिए। आपके पास जैसे ही कंट्रोल पैनल का ऑप्शन आएगा आपने इस पर टिक करना है। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है राइट टॉप कॉर्नर पे कैटेगरी में, इसमें आपने लार्ज आइकन्स कर लेने हैं तो आपके पास सब ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए तो हर लैपटॉप की डिफरेंट सेटिंग होती है। एनीवे मेरा लैपटॉप जो है वो लिनोवो का है, उसके अकॉर्डिंग जो है आपने जो मेन पॉइंट पे जाना है दैट इज़ पावर ऑप्शन। जैसे ही पावर ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आ रहा है बैलेंस्ड रिकमेंडेड। इसके सामने आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है चेंज प्लान सेटिंग। यहाँ पे आप अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा चेंज एडवांस पावर सेटिंग्स। जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे आपके पास एक मेन्यू पॉपअप होगा। आपने यहाँ पे सीधा जाना है प्रोसेसर पावर मैनेजमेंट। बेसिकली जो शोर आता है लैपटॉप जैसे ही आप ऑन करते हैं, वो जो लैपटॉप का प्रोसेसर होता है उसका फ़ैन का नॉइज़ होता है। अगर आपका इतना ज़्यादा हैवी लोड हैवी वर्क नहीं है लैपटॉप पे जो बहुत ज़्यादा जिसमें प्रोसेसर की रिक्वायरमेंट होती है, आप बहुत इरिटेट हो रहे हैं एक सिंपल वर्क में, तो आपको ये प्रोसेसर का जो फ़ैन नॉइज़ है इसको रिड्यूस करना, वो इसी ऑप्शन से होगा। आप प्लस के आइकन पे क्लिक करें और यहाँ पे आपने मैक्सिमम जो प्रोसेसर स्टेट है वो देखनी है। अगर आप फ़ैन का नॉइज़ रिड्यूस करना चाहते हैं, अगर आप ये देखते हैं कि आपका इतना ज़्यादा हैवी वर्कलोड काम नहीं है, लाइक बहुत ज़्यादा हैवी गेम्स हैं, बहुत जो गेम्स वगैरह खेलते हैं उनको ये प्रोसेसर ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं, या ऑफिस वर्क है जिसमें प्रोसेसर की रिक्वायरमेंट है, आप कोई एप्लीकेशन डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई वेब का काम कर रहे हैं, अगर वो नहीं है सिंपल वर्क है तो आप यहाँ से जाकर अपना रिड्यूस कर सकते हैं फ़ैन नॉइज़ को। ठीक है, ये 70% है तो आप लो ले आए 69 50 जितना भी है। मैंने 70% रखा है। अगर मेरा लोड ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल मेरा एक कोई ऐसा वर्क है जिसमें मुझे बहुत सारे ब्राउज़र्स की रिक्वायरमेंट है, मैंने मल्टीपल ब्राउज़र्स पे काम करना है, तो मेरा वर्कलोड थोड़ा ज़्यादा है तो मैंने अभी 70% पे रखा है। अगर एट अ टाइम में 10 to 15 यूज़ करना चाहती हूँ ब्राउज़र्स तो मैं 70% रखूँगी। लेट्स सपोज अगर मेरा वर्क जो है वो 20 ब्राउज़र पे काम करने वाला है एट अ टाइम तो मैं इसको 100% कर दूँगी। इसका जस्ट डिसएडवांटेज है कि थोड़ा सा फ़ैन नॉइज़ जनरेट होता है जब हम लैपटॉप ओपन करते हैं, और जब हम इसको रिड्यूस करते हैं इस बैटरी ऑप्शन को प्रोसेसर की, तो फिर ये है कि हमारा इतना ज़्यादा ये वर्कलोड नहीं उठा सकता। अगर हम 10 to 12 से ज़्यादा ब्राउज़र्स ओपन करेंगे तो उसकी जो ब्राउजिंग स्पीड है वो स्लो हो जाएगी। सो इट्स टोटली अप टू यू कि आपका कितना हैवी वर्क है। अगर आपने ज़्यादा वर्क के साथ काम करना है तो आप इसको 100% पे रखें, और जैसे ही आप चाहते हैं कि नहीं अभी हमारा जो यूज़ में लैपटॉप है वो एवरेज है तो आप इसको यहाँ पे रिड्यूस करें। जैसे ही रिड्यूस करेंगे आप तो आपका जो नॉइज़ है वो भी रिड्यूस हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और जैसे ही आपने अप्लाई किया है इसको, अगर चेंजेस कोई किए हैं उसको अप्लाई करें, क्लोज करें, उसके बाद आपने जो है वो रीस्टार्ट लाजमी करना है। ठीक है, यहाँ पे जाके आपने ये रीस्टार्ट लाजमी करना है, तभी जो भी सेटिंग्स आप अपने लैपटॉप पे करते हैं वो अप्लाई होती हैं लैपटॉप पे। तो रीस्टार्ट करना मत भूलिएगा, अदरवाइज़ आपकी कोई भी जो सेटिंग्स आप करते हैं वो अप्लाई नहीं होती। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इफ़ यस तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और दूसरों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।